इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कंप्यूटर रिलेटेड कुछ फुल फॉर्म्स के बारे में, जैसे कि फैक्स का फुल फॉर्म फैक्सिमिल ऑटोमेटेड जेरोक्स, ईमेल का फुल फॉर्म इलेक्ट्रॉनिक मेल, ओएमआर का फुल फॉर्म ऑप्टिकल मार्क रीडर, HTML का फुल फॉर्म हाइपर टेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज, IBM का फुल फॉर्म इंटरनेशनल बिजनेस मशीन, UPS का फुल फॉर्म अनइंटरप्टेबल पावर सप्लाई, HLL का फुल फॉर्म हाई लेवल लैंग्वेज, CPU का फुल फॉर्म सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट, WAN1 का फुल फॉर्म वाइड एरिया नेटवर्क, मैन का फुल फॉर्म मेट्रोपॉलिटन एरिया नेटवर्क कंप्यूटर रिलेटेड मैन, LAN का फुल फॉर्म लोकल एरिया नेटवर्क, VDU का फुल फॉर्म विजुअल डिस्प्ले यूनिट, WWW का फुल फॉर्म वर्ल्ड वाइड वेब।